क्या आपने नोटिस किया है जब कोई सामने वाले आदमी जम्हाई लेता है तो आपको भी यॉर्निंग आ जाती है? लेकिन ऐसा क्यों होता है? साइंटिस्ट कहते हैं कि ये होता है मिरर न्यूरॉन्स की वजह से हमारा ब्रेन ऑटोमेटिकली दूसरों के एक्शंस कॉपी करता है। ये एक तरह का सोशल बॉन्डिंग मैकेनिज्म है। मतलब जब हम किसी ग्रुप में होते हैं, यॉर्निंग एक सबकॉन्शियस सिग्नल होता है कि हम कनेक्टेड है। इंटरेस्टिंग बात यह है कि कंटेजियस यॉर्निंग सिर्फ इंसानों में नहीं बल्कि चिंपैंजीज और कुछ एनिमल्स में भी होता है। तो अगली बार जब कोई सामने वाले की जम्हाई आपको लग जाए, समझ जाइए आपका दिमाग और दिल दोनों एम्पैथी दिखा